नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल साइड चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है सनी और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास सैमसंग का स्मार्टफोन है और उसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, साउंड नहीं आ रहा है, वाइब्रेशन नहीं आ रहा है, वॉल्यूम नहीं बढ़ पा रहा है, कम बढ़ती वॉल्यूम आ रहा है, तो वो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको ये प्रॉब्लम को कैसे दूर करना है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और नोटिफिकेशन को यहाँ पे ऑल कर लेना, क्योंकि मैं यहाँ पे डेली अपडेट देता रहता हूँ। तो जो भी मैं वीडियो यहाँ पे अपलोड करूंगा तो उन सबके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक यहाँ पे मिल जाएगी। तो चलते हैं हम वीडियो की तरफ शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर सैमसंग का स्मार्टफोन में अगर आपको वॉल्यूम की दिक्कत आ रही है, आपके पास चाहे कोई सा भी एंड्रॉइड स्मार्टफोन हो, सैमसंग का हो, वीवो का हो या किसी भी कंपनी का हो, तो उन सब में साउंड की सेटिंग आपको कैसे करनी है, वॉल्यूम को इंक्रीज कैसे करना है, उसके लिए सबसे पहले आपको डायरेक्टली चले जाना है फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन का। आपको इस वाले ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। इस वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ न्यू पेज इस तरीके से ओपन होकर दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए मेरा ऑलरेडी वाइब्रेशन पे सिलेक्ट है, तो मैं इसे साउंड पे क्लिक कर लेता हूँ। अब मैं इसे साउंड पे क्लिक कर दिया हूँ तो हमारा साउंड इन्हेंस हो जाएगा। अब मैं जो भी टच वच करूँगा तो साउंड अच्छे से आएगा। ठीक है, पहला है साउंड। अगर आपने वाइब्रेट किया होगा तो आपको साउंड में क्लिक कर लेना है। अगर आपने म्यूट किया होगा, म्यूट का मतलब क्या है कि ना आपके पास साउंड आएगा ना वाइब्रेशन होगा, एकदम म्यूट मोड पे हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लिख के आ रहा है वाइब्रेट वाइल रिंगिंग, यानी कि जब भी आपके पास कॉल आएगा तो रिंग के साथ साथ वाइब्रेट भी करेगा आपका फोन। ठीक है, यहाँ पे रिंग टोन लगाया हुआ है, आप सिम वन में कोई रिंग टोन चूज कर सकते हो और नोटिफिकेशन साउंड में भी आप यहाँ से क्लिक करके चूज कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको सिस्टम साउंड का। इस वाले में एक बार क्लिक कर लेते हैं और इस वाले में क्लिक करने के बाद आपको अगर ये वॉल्यूम कम है तो इसको पूरा बढ़ा लेना है, ताकि आपको साउंड की जो वॉल्यूम है वो अच्छे से आपको सुनाई दे। ठीक है, उसके बाद ये सारे जो ऑप्शन है इन सारे को आपको इनेबल कर लेना है। पहला ऑप्शन है टच इंट्रैक्शन, यानी कि अगर आप कोई भी टच करोगे तो उसका अच्छा सा एक साउंड आएगा। डायलिंग कीपैड कोई भी डायल करोगे तो उसमें आवाज आएगा। सैमसंग कीबोर्ड, आप कीबोर्ड में कुछ भी आप टाइप करोगे तो कीबोर्ड में साउंड आएगा। सैमसंग का जो कीबोर्ड है, चार्जिंग जब करोगे तो हल्का सा साउंड आएगा। स्क्रीन लॉक अनलॉक जब करोगे तो हल्का सा साउंड इफेक्ट आएगा। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे जो वॉल्यूम वाला ऑप्शन है, वॉल्यूम वाला ऑप्शन में आप चेक कर लेना है मीडिया वाला, यानी कि अगर आप कोई ऑडियो वीडियो देख रहे हैं तो उसका अगर आप फुल कर लोगे तो उसकी जो ऑडियो क्वालिटी है वो और भी अच्छी आने लगेगी। ठीक है, तो इसके इस तरीके से आप अपने यहाँ पे वॉल्यूम का एडजस्टमेंट कर सकते हैं। नोटिफिकेशन साउंड को मैंने फुल कर रखा हूँ और सिस्टम का जो साउंड है उसे भी मैंने फुल कर रखा हूँ। और यहाँ पे लिखा हुआ यूज़ वॉल्यूम कीज फॉर मीडिया, यहाँ पे इसको इनेबल कर लेना। कोई भी अगर आप ऑडियो वीडियो देख रहे हैं तो आपको वॉल्यूम का कम बढ़ती कर सकते हो। ठीक है, ये सारी सेटिंग करने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलता है एंड में, साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स। आपको इस वाले में क्लिक कर लेना है। इस वाले में ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके पास सैमसंग के स्मार्टफोन में डॉल्बी एटमॉस का फीचर्स आ चुका है, तो आपको इसको इनेबल कर लेना है ताकि आपको जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छे से 3D इफेक्ट में आए। उसके बाद डॉल्बी एटमॉस फॉर गेमिंग, अगर आप गेम खेलते हैं तो उसमें भी आपको जो साउंड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छा साउंड इफेक्ट आएगा 3D टाइप में। और इक्वलाइजर में आपको जब भी आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो कस्टम वाले ऑप्शन में आपको इनेबल कर लेना है और ये सारा जो ऑप्शन है इसका डेसिमल वगैरह ये सारे को आपको फुल कर लेना है। ठीक है, इसके बाद लास्ट ऑप्शन हमारा बचता है एडप्ट साउंड का, इसमें आप क्लिक कर लेते हैं। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे आप देखिए ओवर 60 ईयर ओल्ड मैंने सेलेक्ट किया हुआ हूँ, यानी कि 60 साल से आगे के जो बंदे होते हैं जिसको तेज सुनाई देते हैं तो उस टाइप की साउंड क्वालिटी आपको सुनाई देगी। यहाँ पे लिखा हुआ बूस्ट ऑल फ्रीक्वेंसीज, तो मैं इस वाले ऑप्शन में क्लिक किया हुआ हूँ। ठीक है, तो इन सारी सेटिंग के बाद जब आप देखोगे तो आपके सैमसंग के स्मार्टफोन में जो साउंड की दिक्कत है, प्रॉब्लम है, वो सारा कुछ दूर हो जाएगा। साउंड क्वालिटी अच्छी आएगी, वॉल्यूम तेज आएगा, जैसा आप चाहोगे वैसा आएगा। तो आई होप वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।